दोस्तों, इस लड़के ने जानबूझकर मोबाइल कार के बाहर पकड़ रखा था क्योंकि ये चोर उस मोबाइल को चुराने आए और ये चोर लड़का मोबाइल चुराने के लिए कार का पीछा भी करता है। लेकिन लास्ट में कुछ ऐसा हुआ जिसे देख आप सभी के रोंगटे खड़े होने वाले हैं। यह चोर जैसे ही मोबाइल चुराने के लिए कार के पास में आता है तभी कार को तेजी से भगाकर ले जाते हैं। लेकिन आगे इस चोर ने कुछ ऐसा किया जिसे देख कसम से आप भी हैरान हो जाओगे। अगर आप पानी पीते हो तो लाइक करो और दारू पीते हो तो सब्सक्राइब करो। जल्दी से करो ना, मुझे कुछ चेक करना है। यह चोर मोबाइल चुराने वाला ही होता है। उतने में पुलिस उस चोर को पकड़ लेती है।